السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. سامعین اکرام، ہفتہواری پروگرام نیک لوگوں کی صحبت میں اس کی ایک اور کڑی لے کر آج میں آپ کے حاضر خدمت ہوں. ہمارا یہ پروگرام جس میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے حالات زندگی پچھلے کئی ہفتوں کئی مہینوں سے ہم لوگ ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں، اور یہ سلسلہ جیسا کہ ہم نے بتایا کہ انشاءاللہ تعالی بعد کے ادوار میں اور دور حاضر تک امت میں گزرے ہوئے اتقیا، صلحا، عباد، زہاد، انشاءاللہ تعالی ان سب کے تذکروں پر محیط ہوگا. لیکن چونکہ امت کی سب سے زیادہ قابل تقلید شخصیتیں، نمائندہ شخصیتیں، امت کی سب سے بڑی متقی شخصیتیں یہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی ہیں، اس لیے ابتدائی چند مہینوں میں ہم آپ کے سامنے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے حالات زندگی پر روشنی ڈال رہے ہیں. آج میں آپ کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں. ابو یحییٰ آپ کی کنیت ہے، صہیب بن سنان بن مالک بن النمری. رومی جو انہیں کہا جاتا ہے صہیب رومی، اس لیے نہیں کہ وہ روم سے آئے تھے یا رومی تھے نسلن، نہیں، وہ تو خالص عربی تھے، عربی النسل تھے. لیکن کہا جاتا ہے کہ بچپن میں رومیوں نے انہیں زبردستی گرفتار کر لیا تھا، قیدی بنا لیا تھا، اور عربی ہونے کے باوجود ان کا بچپن، لڑکپن اور جوانی کے ایک مرحلے تک وہ رومیوں کے درمیان ہی پلے بڑھے، جس کی وجہ سے یہاں تک بتایا جاتا ہے کہ آپ کی زبان بھی متاثر ہو گئی تھی. عرب کے لوگ جیسی خالص عربی زبان بولا کرتے تھے، حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ کی زبان میں تھوڑی بہت عجمیت تھی، جو دراصل رومیوں کے درمیان ان کی گزری ہوئی زندگی کا نتیجہ اور اثر تھا. کہا جاتا ہے کہ روم سے انہیں ایک شخص نے خریدا اور انہیں مکے میں لا کر بیچ دیا گیا، اور مکے میں اسلام سے قبل انہیں خریدا عبداللہ بن جدعان نے. اور آپ کو معلوم ہے عبداللہ بن جدعان کے بارے میں، یہ زمانے جاہلیت کا ایک بڑا ہی فیاض، سخی اور مجبوروں کا ہمدرد انسان تھا، جو بھوکوں کو کھلایا کرتا تھا، پیاسوں کو پلایا کرتا تھا، مظلوموں کا مددگار تھا، غمگسار تھا. اس کی نیکیوں سے صحابہ بھی متاثر تھے، اور اتنے متاثر تھے کہ ایک مرتبہ صحابہ نے پیارے نبی سے عبداللہ بن جدعان کے بارے میں پوچھا بھی تھا کہ اللہ کے نبی، عبداللہ بن جدعان جو زمانے جاہلیت میں اتنے سارے اچھے کام کیا کرتا تھا، کیا اس کی یہ نیکیاں اسے کام آئیں گی؟ تو پیارے نبی نے فرمایا تھا کہ نہیں، اچھے کام وہ کیا کرتا تھا ضرور، لیکن کبھی اس نے توحید کو مانا نہیں، آخرت پر ایمان لایا نہیں. اس وجہ سے پیارے نبی نے کہا کہ اس کی یہ نیکیاں آخرت میں کچھ کام نہ آئیں گی. بہرحال کہنا یہ ہے کہ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کو جب مکے میں بیچا گیا تو ایک شریف انسان عبداللہ بن جدعان نے انہیں خریدا، اور جب عبداللہ بن جدعان نے حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ کے اخلاق دیکھے، ان کی شرافت دیکھی،
उनका आला किरदार देखा तो फयाजी तो मारूफ थी, सखावत तो मारूफ थी इब्ने जुदान की। इब्ने जुदान ने सुहैब रदी अल्लाह अन्हु को आजाद कर डाला। और जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से सरफराज किए गए तो हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु के हक में यह मनकबत भी आई कि उस वक्त मक्के में इस्लाम की तरफ सबकत करने वाले जो चंद नुमाया नाम थे उनमें एक नाम हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु का भी था। साबिकीन अव्वलीन में से थे हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु। सीरत निगार लिखते हैं कि जब हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु मुशर्रफ इस्लाम हुए तो उस वक्त तक तकरीबन 30 अफराद मुशर्रफ इस्लाम हो चुके थे, यानी कुल उम्मत की तादाद 30-31 अफराद से ज्यादा न थी। उस वक्त हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु कलिमा पढ़कर मुसलमान हुए थे और आपके साथ साथ जिस दिन आप मुसलमान हुए सहाबी रसूल अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अन्हु भी उसी दिन मुशर्रफ इस्लाम हुए थे। इस्लाम की तरफ ये सबकत, दूसरी और सारी फजीलतें ना हो, किसी भी सहाबी के लिए ये एक फजीलत काफी है और वो है इस्लाम की तरफ सबकत और इस्लाम कबूल करने में पहल। ये ऐसी फजीलत है कि जिस फजीलत को दूसरे लोग कभी पा नहीं सकते। इस्लाम लाने के बाद, इस्लाम कबूल करने के बाद हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु प्यारे नबी के दस्तो बाजू बने रहे और जब मक्की जिंदगी खत्म करके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत की तो प्यारे नबी के मदीना चले जाने के बाद मक्के में हजरत सुहैब का दिल भी नहीं लग रहा था, उन्होंने भी ताखीर न की, प्यारे नबी के चंद दिन बाद ही आपके पीछे ही हिजरत का इरादा कर लिया। और जब हिजरत करने के लिए निकले, हिजरत करने के लिए रवाना हुए, मुशरिकी ने मक्का ने घेर लिया, रास्ता रोक दिया। हजरत सुहैब से कहा तुम जा नहीं सकते, वो कहने लगे मुशरिकी ने मक्का, सुहैब जब तुम मक्का आए थे गरीब थे नादार थे कंगाल थे, जो भी दौलत तुमने कमाई है ये मक्के में कमाई है, हमारे यहां कमाई हुई दौलत और हमारे यहां कमाया हुआ पैसा लेकर तुम मदीना नहीं जा सकते। हजरत सुहैब ने कहा कि लोगों अगर ये माल ये दौलत अगर मैं यहीं छोड़ दूं और तुम्हारे हवाले कर दूं तो? कहा कि हां अगर ये माल तुम यहीं छोड़ दोगे तो फिर हम तुम्हें हिजरत की इजाजत देंगे। तो सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु ने वो सारा माल वो सारी दौलत वो सारा सरमाया जो मक्के में कमाया था मक्के वालों के हवाले करके खाली हाथ तने तनहा मदीना हिजरत की और उसी हालत में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सुहैब को हौसला देते हुए फरमाया रबिहा सुहैब रबिहा सुहैब रबिहा सुहैब। सुहैब की तिजारत कामयाब हो गई, सुहैब की तिजारत कामयाब हो गई, सुहैब की तिजारत नफा बख्श हो गई। और एक कौल के मुताबिक उन्हीं के सिलसिले में सूरह बकरा की आयत प्यारे नबी के पास ना पर नाजिल हुई वमिन الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد कि अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे हैं जो अल्लाह की खुशनुदी और अल्लाह की रजामंदी चाहते हुए अपनी जान का भी सौदा कर देते हैं, बहर कीमत उन्हें अल्लाह की रजा चाहिए और ऐसे बंदों पर अल्लाह बड़ा मेहरबान है। मशहूर कौल के मुताबिक ये आयत हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु की इसी कुर्बानी के सिलसिले में नाजिल हुई थी जो कुर्बानी के उन्होंने हिजरत मदीना के मौके पर अपना सारा सरमाया अल्लाह के रास्ते में ठुकरा कर यानी उन्होंने जो हिजरत की थी मक्के वालों के हवाले करके उसी सिलसिले में यह आयत नाजिल हुई थी। बहुत बड़ा सबक
हजरत सुहैब के इस वाकये से मिलता है। देखो प्यारे नबी कह रहे हैं सुहैब की तिजारत कामयाब हो गई, सुहैब की तिजारत नफा बख्श हो गई, रबिहा सुहैब, हालांकि वो कुछ कमाए ना थे, वो तो गवाए थे, सब कुछ खो के गए थे, सब कुछ गवा के गए थे, लेकिन इसी गवाने को प्यारे नबी नफा बख्श तिजारत से ताबीर कर रहे। पता चला अल्लाह के रास्ते में खोना ये सबसे अफजल कमाई है, अल्लाह के रास्ते में गवाना ये सबसे अफजल कमाई है, इससे बड़ी तिजारत, इससे बड़ी नफा बख्श तिजारत कोई और नहीं है। अल्लाहु अकबर, रबिहा सुहैब, रबिहा सुहैब, जिसने अल्लाह के रास्ते में खोया हकीकत में उसने कुछ खोया ही नहीं, जिसने अल्लाह के रास्ते में गवाया हकीकत में यूं कहिए कि उसने कुछ गवाया ही नहीं। और बाद में जब मदनी जिंदगी में जिहाद का आगाज हुआ तो प्यारे नबी के साथ तकरीबन हर मारके में हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह आपके दोष बदोष हर मारके में शरीक रहे, कभी गायब ना हुए, ताँ के आपका एक मर्तबा हो गया, आपका एक रुतबा हो गया, तबकाए सहाबा में आपकी एक शनाख्त हो गई, तबकाए सहाबा में आपकी एक पहचान हो गई। और हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह उन्हों की ये खास पहचान, ये शनाख्त और उनकी शख्सियत की अहमियत कहां नजर आती है जानते हैं? जब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह उन्हों को नमाज में छुरा घूम दिया गया, हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह जब शहीद हुए, फजर की नमाज में आपके पेट में छुरा घोंपा गया, तो आखिरी सांस लेने से कबल हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने आइंदा खलीफा कौन होगा छह नाम मुंतखब किए, कहा कि आइंदा खलीफा इन छह अफराद में से कोई एक होगा, वो बाहमी मशवरे से तय कर लें। लेकिन जो बात मुझे कहनी वो ये, इन छह नामों के अलावा हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने मस्जिद नबवी में खलीफा के मुंतखब होने तक इमामत के लिए हजरत सुहैब के नाम की तजवीज की, तजवीज पेश की। हजरत उमर ने कहा ये छह अफराद जब तक बाहम मशवरा करके किसी नाम पर बहीसियत खलीफा मुत्तफिक नहीं हो जाते उस वक्त तक मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ाएंगे सुहैब। अल्लाहु अकबर, गौर कीजिए हजरत सुहैब रजी अल्लाह अन्हु का इंतखाब, और वो भी इंतखाब करने वाली शख्सियत कौन? उमर बिन खत्ताब की शख्सियत। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु की नजरों में आखिर हजरत सुहैब कितने अजीम थे, कितने बुलंद थे, मनसबे इमामत के लिए मेहराबे रसूल में पंज वक्ता नमाजों की इमामत के लिए हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह आपका इंतखाब करते हैं। ये और बात है वक्ती तौर पर ही सही कि जब तक खलीफा मुंतखब ना हो जाए तब तक सुहैब नमाज पढ़ाएंगे, क्योंकि खलीफा मुंतखब होने के बाद तो नमाज खलीफा पढ़ाया करते थे। और एक मशहूर रिवायत के मुताबिक खुद हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु की नमाज जनाजा हजरत सुहैब रजी अल्लाह अन्हु ने ही पढ़ाई, मशहूर कौल के मुताबिक। इससे अंदाजा होता है आपके मुकाम का, आपके रुतबे का, आपके दर्जे का, और ये कि तबके सहाबा में आपको किस नजर से देखा जाता था, अजीमुल मर्तबत थे। हजरत सुहैब रजी अल्लाह अन्हु ने प्यारे नबी से बड़ी अजीम हदीसें भी रिवायत की हैं। सही मुस्लिम की वो मशहूर हदीस आप ही की रिवायत करदा है कि प्यारे नबी ने फरमाया अजबन लि अम्र अल मुमिन इन अम्रहु कुल्लहु लहू खैर वलैस ज़ालिका लि अहदिन इल्ला लिल मुमिन इन असाबतहु सर्रा शकर फकान खैरन लह व इन असाबतहु दर्रा सबर फकान खैरन लह। मोमिन का मामला क्या ही अजीब व गरीब है, उसका हर मामला उसके हक में बेहतर ही होता है, और ये शान सिर्फ मोमिन की है कि हर मामला उसके हक में अंजाम के एतबार से बेहतर ही होता है। खुशियां मिलती हैं, नेमतें मिलती हैं, तो शुक्रगुजारी करता है, और ये शुक्रगुजारी उसके हक में अंजाम के एतबार से बहुत बेहतर होती है,
और अगर मुसीबतें आती हैं, तकलीफें आती हैं, सब्र करता है और ये सब्र अंजाम के एतबार से उसके हक में बेहतर होता है। ये अजीम हदीस हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु ही प्यारे नबी से रिवायत करते हैं, जिसे इमाम मुस्लिम ने अपनी सही अपनी किताब सही मुस्लिम में रिवायत किया है। मिलाखिर एक मिसाली जिंदगी गुजार कर सहाबी रसूल हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु ने सन 38 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में वफात पाई और मशहूर कौल के मुताबिक जब आपकी वफात हुई 38 हिजरी में तो आपकी उम्र 70 साल थी। रज़ी अल्लाहु अन्हु व अर्दा, दुआ है रब्बुल इज्जत से कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाहु अन्हु ने अल्लाह के रास्ते में जो कुर्बानियां दी, जिन कुर्बानियों को नफा बख्श तिजारत से प्यारे नबी ने ताबीर फरमाया, अल्लाह ताला दीन के लिए ऐसी कुर्बानी हमें भी देने की तौफीक और सआदत नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।